I don't know if I'm changing over. In the moonlight I can't kill this feeling sober. So I start to come alive. I don't know what starts to control me. I let it go, another soul that's underneath. I don't really care about this all. It's the fall that kills me. With our back against the wall, just feed the beast and you'll see. तो हे गाइस, वेलकम बैक टू इंपोर्ट मोटरवर्क्स। दोस्तों मैं संकल्प और आज अपन बात करने वाले हैं चार चल्ले ऑडी A6 के बारे में। इस गाड़ी में दोस्तों प्रॉब्लम है कि ये गाड़ी में एक नॉइज़ आ रही है। इंजन के अंदर से प्रॉपर्ली वो नॉइज़ नहीं है। एक्सटर्नल पार्ट जैसे कि होते हैं अपने ऑल्टरनेटर, हार्डर बेरिंग्स, एसी कंप्रेसर, ये कुछ पार्ट्स इसकी आवाज़ कर रहे हैं। इनमें से कुछ एक ना एक चीज़ आवाज़ कर रही है। तो वो अपन देखेंगे कि क्या चीज़ है वो आवाज़ कर रही है और कैसे उसको बराबर से ठीक किया जाएगा, क्या क्या पार्ट अपन को चेंज करने हैं और कैसे चेंज करने हैं। तो दोस्तों वीडियो के अंदर बने रहिए। थैंक यू। हेलो हाँ तो रहे यार। तो आपने आवाज़ दोस्तों सुन ली कि आवाज़ इस गाड़ी में कैसी आ रही है। एक अलग से नॉइज़ आ रही है जो कि इंजन की नहीं है। तो उसको पता लगाने के लिए सबसे पहले अपन इसकी जो फैन बेल्ट है उसको अपन बाहर निकालेंगे, बेल्ट को उतारेंगे। तो बेल्ट को उतारने के लिए यहाँ पर हार्डलर पे ये पाने के थ्रू अपन इसको बेल्ट को उतारेंगे। बेल्ट को उतारने के बाद में फिर गाड़ी स्टार्ट करेंगे। इंजन को हम इंजन स्टार्ट करने के बाद में फिर बेल्ट उतारने के बाद में फिर इंजन स्टार्ट करेंगे और फिर सुनेंगे कि जो कुछ पार्ट्स हैं वो काम नहीं करेंगे, जैसे अल्टरनेटर, एसी का कंप्रेसर और दो इसके हार्डलर बेरिंग्स वो काम नहीं करेंगे। तो ये चार चीज़ें काम नहीं करेंगी। फिर देखेंगे इंजन स्टार्ट करने के बाद कि भाई आवाज़ अब भी आ रही है या नहीं आ रही है। अगर अभी भी आ रही है वो आवाज़ तो फिर ये चार चीज़ अपने जो बचती हैं बेल्ट खोलने के बाद में, अल्टरनेटर और एसी कंप्रेसर, दो हार्डलर बेरिंग्स, ये आवाज़ नहीं कर रहे थे। फिर ये इंजन के अंदर कोई और पार्ट आवाज़ कर रहा है। और अगर आवाज़ बंद हो जाती है तो फिर ये कन्फर्म्ड है कि बेल्ट जब अपन ने उतार दी तो उसके बाद में ये चार पार्ट में से कोई एक चीज़ आवाज़ कर रही थी। तो दोस्तों बने रहिए आगे इस वीडियो में। तो अभी अपन बेल्ट उतार रहे हैं इसकी, फैन बेल्ट को। बहुत सारी जगह नहीं होती है इस इंजन के अंदर, ऑडी A6 के इंजन के अंदर, तो थोड़ा मतलब कॉम्प्लिकेटेड भी होता है। तो अभी अपन इसकी बेल्ट को बाहर निकालेंगे। ये ऑल्टरनेटर से इसकी बेल्ट उतर चुकी है, बेल्ट प्रॉपर्ली उतर चुकी है इसकी। अपन ने इसकी जो फैन बेल्ट है उसको रिमूव कर दिया है। अब रिमूव करने के बाद में अपन चेक करेंगे कि इसके अंदर से आवाज़ अभी आ रही थी वो आ रही है या नहीं आ रही। अगर आ रही है तो इट मीन्स दोस्तों कि वो जो एक्सटर्नल पार्ट्स हैं उसके अंदर से वो आवाज़ नहीं थी, वो इंजन के अंदर थी आवाज़ है। और अगर नहीं आ रही है तो जो अपन ने बेल्ट उतारी है, जो बेल्ट जिन जिन चीज़ों को ऑपरेट करती है, जैसे एसी कंप्रेसर, ऑल्टरनेटर और जो हार्डलर बेरिंग्स हैं दो, उनको, तो उनमें से फिर कोई एक ना एक चीज़ चोर है। तो उसको अपन चेक करेंगे। तो अभी अपन गाड़ी के अंदर चल के देखेंगे। अब गाड़ी को अपन स्टार्ट करके देखने वाले हैं कि बेल्ट उतारने के बाद में जो साउंड है इसका, उसमें क्या कुछ चेंजेस आए हैं, प्रॉपर्ली वो हुआ है जैसा गाड़ी का साउंड होना चाहिए, या अभी भी वो नॉइज़, एक्स्ट्रा नॉइज़ अभी भी आ रही है। और अगर आ रही है तो क्यों आ रही है भाई। तो अभी अपन गाड़ी के पास आके देखते हैं वो आवाज़ अभी आ रही है लास्ट में। आवाज़ सुनिए, अभी वो आवाज़ नहीं आ रही है जो एक्स्ट्रा इंजन से एक्स्ट्रा जो आवाज़ आ रही थी, वो आवाज़ अभी नहीं आ रही है। तो भाई ये तो कंफर्म हो चुका है कि जब अपन ने इसकी जो फैन बेल्ट है वो अपन ने जब रिमूव की, उसको उतारा, तो उस बेल्ट पे चलती हैं कुछ 3 या 4 चीज़ें, जैसे कि ऑल्टरनेटर, एसी कंप्रेसर और दो इसमें हार्डलर बेयरिंग्स हैं वो चलते हैं। तो ये तो कंफर्म हो चुका कि अगर बेल्ट अपन ने उतार दी है तो जो आवाज़ आ रही है वो इंजन के अंदर से नहीं है, वो आवाज़ आ रही है इसके दो हार्डलर बेयरिंग से अंदर से आ सकती है, या फिर
ऑल्टरनेटर के अंदर से या फिर एसी कंप्रेसर से। तो इनमें से कोई ना कोई एक चीज़ है जो एक आवाज़ कर रही है, बट इंजन के अंदर से आवाज़ नहीं है। तो वो क्या चीज़ है और कैसे पता लगाएंगे और कैसे उसको डिसमेंटलिंग करेंगे, फिर प्रॉपरली फिटिंग करेंगे और अब गाड़ी सही होगी, तो उसको देखने के लिए दोस्तों आपको वीडियो के अंदर बना रहना पड़ेगा। तो अभी अपन ने ये वाला हार्डवेयर बेयरिंग खोला है, बट पक्का नहीं है कि यही है, और भी अपन खोल रहे हैं, और भी जो अदर पार्ट्स हैं उनको भी अपन खोल के चेक करेंगे। तो इसको भी चेक किया, इसमें कोई इतना फ़र्क नहीं दिखा। अभी अपन क्या खोल रहे हैं? हार्डवेयर दूसरा वाला हार्डवेयर बेयरिंग अभी खोल रहे हैं अपन। देखो तो काफ़ी सारी चीज़ों में कुछ अलग तरह के स्पेशल टूल्स काम आते हैं, जो मतलब काफ़ी कम जगह होती है इंजन के अंदर, तो वहाँ पर कुछ स्पेशल टूल्स काम आते हैं। तो वो अभी अपन लाएंगे और उसके थ्रू जो दूसरा वाला सेकंड हार्डवेयर है उसको खोलेंगे और देखेंगे कि क्या उसके अंदर भी आवाज़ है, और अगर है तो उसको अपन रिप्लेस करेंगे, और अगर नहीं है तो फिर बाकी जो अल्टरनेटर और एसी कंप्रेसर बचते हैं उनको भी अपन रिमूव करके देखेंगे। तो बने रहिए दोस्तों आगे भी। तो ये अपने पास रेचेड वाला रेंच है, इसके थ्रू अपन क्या बोलते हैं इसको खोलेंगे सेकंड वाला जो हार्डवेयर बेयरिंग है उसको, क्योंकि अगर जो नॉर्मल रेंचेस अपने पास में है उससे वो खोलने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे रहा है। और आपको पहले ही बताया कि वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, जगह इतनी सारी नहीं होती है वहाँ पर कि हाथों को बहुत अच्छे तरीके से चलाया जाए, हाथ दोबारा से मूव नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए कुछ ये स्पेशल टूल्स होते हैं जिससे अपन खोलेंगे इसको। तो अभी अपन ने इसको फिक्स कर दिया है। दूसरे वाले जो सेकंड वाला हार्डवेयर बेयरिंग है उसके अंदर अभी आप देख पा रहे हैं कि एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके इसको अपन खोलेंगे, और अभी ये घूम रहा है। ये अपन इस टूल्स के थ्रू अपन बड़े आराम से काम कर पा रहे हैं। अभी अगर ये नॉर्मल रेंच होती तो ये नहीं खुल पाता, बट ये अभी धीरे धीरे करके खुल रहा है। और देखते हैं कि क्या यही तो आवाज़ नहीं कर रहा है गाड़ी के अंदर, एक्स्ट्रा नॉइज़ यही तो नहीं दे रहा है। तो अभी ये अपना सेकंड वाला जो हार्डवेयर बेयरिंग्स था दोस्तों वो भी अपन बाहर निकाल चुके हैं इसको, और ये भी खुल चुका है। ये कुछ इस तरीके से है दूसरा वाला, ये जो अपन ने पहले खोला था, और ये दूसरा वाला जो अभी अपन ने निकाला है। तो भाई अपने दोनों हार्डवेयर बेयरिंग्स खुल चुके हैं। जैसे कि आपको बताया कि बेल्ट 4 चीज़ों को ऑपरेट कर रही थी, यहाँ पर फैन बेल्ट इसकी 2 हार्डवेयर बेयरिंग्स को ऑपरेट कर रही थी, एक ऑल्टरनेटर को ऑपरेट कर रही थी, और एक एसी कंप्रेसर को ऑपरेट कर रही थी, जिसमें से 2 हार्डवेयर बेयरिंग में से एक हार्डवेयर बेयरिंग खराब निकला है, जिसकी वजह से ही आवाज़ थी गाड़ी के अंदर। तो पता चल चुका है कि किस कारण ये आवाज़ आ रही थी। तो दोस्तों ये वाला जो बेयरिंग है, ये वाला बेयरिंग आवाज़ कर रहा है गाड़ी के अंदर से, एक्स्ट्रा नॉइज़ दे रहा है। जो दूसरा वाला बेयरिंग है वो ठीक है, इसको अपन चेंज करने वाले हैं। तो चेंज करने के लिए अपने को दूसरा बेयरिंग चाहिए होगा, तो उसके लिए अपन दूसरा बेयरिंग अभी ला रहे हैं। और ये वाला बेयरिंग है ना, ये आवाज़ कर रहा है हार्डवेयर बेयरिंग, और ये वाला बेयरिंग अभी ठीक है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये वाला बेयरिंग चोर नहीं है, ऐसा बोल सकते हैं अपन। राइट साइड में जो बेयरिंग रखा है वो वाला बेयरिंग आवाज़ कर रहा है, तो उसको अपन चेंज करने वाले हैं। तो भाई फाइनली अपने पास आ चुका है ऑल न्यू हार्डवेयर बेयरिंग। एक ये, उसमें से नया कौन सा है? ये वाला नया है। ये वाला बेयरिंग जो दोस्तों नया वाला है, ये वाला बेयरिंग अपन इसके अंदर रिप्लेस करने वाले हैं। नया बेयरिंग इसके अंदर अपन डालने वाले हैं, और देखेंगे कि आवाज़ बंद होती है, किस हद तक बंद होती है वो आवाज़, उसको अपन चेक करेंगे। तो ये पुराना बेयरिंग और ये न्यू बेयरिंग, ऑल न्यू बेयरिंग हार्डवेयर बेयरिंग, इसको अपन चेंज करने वाले हैं। तो फाइनली दोस्तों अपन आ चुके हैं गाड़ी के इंजन के पास, और इंजन में अभी आने के बाद में अपन चेंज करने वाले हैं इसका हार्डवेयर बेयरिंग, दूसरा वाला, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही थी। तो वैसे नॉर्मली आप अपने हाथ से भी घुमा करके चेक कर सकते हैं आवाज़ को, थोड़ा वाइब्रेशन टाइप का फील होएगा, बस वही एक आवाज़ होती है। और वो काफ़ी ज़्यादा आरपीएम के साथ में इंजन जब घूमता है तो ये रोटेट करता है हार्डवेयर बेयरिंग, तो वहाँ पर वो आवाज़ ज़्यादा महसूस होती है, हाथ से इतना महसूस वो नहीं हो पाती है आवाज़। तो उसको अपन अभी फिट करने वाले हैं। काफ़ी कम जगह है इंजन कंपार्टमेंट के अंदर, तो उसको अपन कुछ इस तरीके से कोशिश कर रहे हैं फिट करने की। और जब ये फिट हो जाएगा तो उसके बाद में फिर अपन चेक करेंगे गाड़ी को कि किस हद तक आवाज़ बंद हुई है इसकी।
तो वो वाला जो नया अपने हार्डवेयर बेरिंग डाला था वो तो चेंज कर चुके हैं अपन, नया वाला। ये जो दूसरा वाला था ये मैंने बताया आपको कि ये वाला ठीक है हार्डवेयर बेरिंग, तो इसको अपन यही चलाएंगे, इसको अपन चेंज नहीं करेंगे। तो भाई अपने दोनों हार्डवेयर बेरिंग्स कस चुके हैं, फिट हो चुके हैं एकदम बिल्कुल ठीक ठाक तरीके से। अभी अपन इसके अंदर लगाने वाले हैं अपनी फैन बेल्ट। बेल्ट को लगाने के बाद ही तो दोस्तों पता लगेगा कि आवाज़ है या नहीं होगी। इसको अपन घुमाएंगे कैसे, तो इंजन स्टार्ट होगा, बेल्ट घूमेगी तब वो घूमेगा। तो अपन बेल्ट लगा देते हैं जब तक। तो अभी बेल्ट भी लग चुकी है, अभी जाएंगे गाड़ी के अंदर और देखेंगे कि कैसा सीन है। चलो ये गाड़ी स्टार्ट करते हैं। अभी आ चुके हैं अपन गाड़ी के अंदर और गाड़ी अपनी स्टार्ट है, आरपीएम मीटर ऊपर जा रहे हैं। इसके अलावा अभी अपनी गाड़ी के एसी वगैरह सब चालू हो चुके हैं। एसी भी अपनी गाड़ी का चालू है क्योंकि अपन ने इसका जो भी फिटिंग था वो सारा फिटिंग कर दिया है। ऑल्टरनेटर, एसी कंप्रेसर, दोनों हार्डवेयर बेरिंग लगा दिए हैं। तो गाड़ी अभी अपनी ऑल ओके हो चुकी है जिस काम के लिए आई थी गाड़ी। देन फ्रेंड्स अपन ने इस गाड़ी की प्रॉपर्ली फिटिंग कर दी है और फिटिंग करने के बाद में इसका जो एक हार्डवेयर बेरिंग खराब निकला था उसको अपन ने चेंज कर दिया है प्रॉपर्ली। तो उसके बाद में गाड़ी एकदम ऑल ओके हो चुकी है। एसी बराबर काम कर रहा है गाड़ी का। बैटरी की कोई भी लाइट नहीं है। बैटरी की लाइट मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें ऑल्टरनेटर, एसी कंप्रेसर के लिए अपन ने जो बेल्ट उतारा था गाड़ी का, तो वो बेल्ट प्रॉपर चल चुका है इस गाड़ी के अंदर। सारे फीचर्स बराबर से काम कर रहे हैं। तो यही बस एक प्रोसेस था इसके अंदर कि कैसे भी किसी आवाज़ को पता लगाया जा सकता है। एक्सटर्नल पार्ट है इंजन से अलग, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एसी कंप्रेसर, अल्टरनेटर, हार्डलर्स। तो इंजन के अंदर से ये आवाज़ नहीं थी, इसको पता लगा कि इंजन से बाहर ही आवाज़ है, एक्सटर्नल पार्ट से आवाज़ है। तो वो पता कैसे लगाया, बेल्ट को उतारने के बाद में। ये इसका प्रोसेस था, बड़ा आसान सा। दोस्तों इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि अगली बार जब भी आप कोई वीडियो डालेंगे तो आप उसको नोटिफिकेशन के थ्रू देख सकते हैं। तो दोस्तों थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। वंदे मातरम, जय हिंद।